जब बड़े बड़े लोगों की फिल्मों में अंडरवर्ल्ड और दाऊद के पैसे लगते तब इनका बॉलीवुड बदनाम नहीं होता। जब आप टी सीरीज के मालिक की हत्या हो जाती तब बॉलीवुड बदनाम नहीं होता। जब दिव्या भारती मार दी जाती है तब ये बदनामी की बात नहीं करते। अभी अचानक से बदनामी की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इनकी रिया चक्रवर्ती फंस गई है और इनको पता है कि रिया ताई ने अगर अपनी जबान खोली तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो फंसेंगे। तो ये बेसिकली रिया को नहीं बचा रहे हैं, ये अपने आप को बचाने के लिए काम कर रहे हैं। कास्टिंग काउच बॉलीवुड में चलता है। जो भी लड़की बाहर से जाती है और वहाँ पे काम करना चाहती है, किस तरीके से ये उसको मोलेस्ट करते हैं, किस तरीके से वहाँ पे रेप्स होते हैं, किस तरीके से लड़कियों को प्रताड़ित किया जाता है काम देने के लिए। तब इनकी बॉलीवुड में थाली में छेद नहीं होता, तब बॉलीवुड बदनाम नहीं होती। जितने बड़े बड़े स्टार्स हैं इतने समय तक ये नहीं बोलते हैं, लेकिन आज ये बोल रहे हैं क्योंकि रिया चक्रवर्ती से इनका स्नेह और प्रेम इतना ज्यादा है। वो इन्होंने सुशांत के साथ कभी रखा ही नहीं। सुशांत से कहीं ना कहीं मुझे लगता है इनकी दुश्मनी थी, इसलिए एक बॉलीवुड पूरा एकजुट हो गया है कि किसी भी तरह सुशांत को न्याय ना मिले। जो कहीं ना कहीं जानते हैं कि अगर रिया ने मुंह खोला तो बॉलीवुड के बड़े दिग्गज लोग और बहुत बड़े बड़े लोग इसमें घसीटे में आएंगे और ये सारे जाएंगे जेल। और जो इतने सालों तक ये बड़े बड़े सुपरस्टार्स बनके आम जनता के पैसों पे ये पलते आए, पूरा बॉलीवुड और पूरे स्टार्स जो खाते हैं, जो पीते हैं, जो उनका बंगला है, वो सब आम जनता के पैसों का है। बॉलीवुड हमारे पैसों पे पलता है, हम बॉलीवुड के पैसों पे नहीं पलते। तो ये इनका उजागर होना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हम चर्सियों को, गजेड़ियों को, अफीमचियों को अपना आइकॉन नहीं बना सकते। हमारे आइकॉन वही है जो सरहद के पे जाके आर्मी वाले, सीआरपीएफ वाले, सीआरपीएफ वाले जो हमारे लिए लड़ते हैं। सुशांत सिंह के इंसाफ के लिए लगातार आवाज उठा रही प्रीति पांडे जी आज हमारे साथ हैं। जंतर मंतर पे शांतिपूर्ण प्रदर्शन में शामिल हुई थी। मैम, क्या लगता है कि इंसाफ अभी कितनी दूर है? क्या लग रहा है, क्यों सीबीआई अभी तक सामने नहीं आ? देखिए, मुझे पूरा यकीन है। बीच में सीबीआई ने ये कहा था, एनसीबी को ये कहा था कि जो रोज रोज आप सम्मन देते हैं वो सम्मन ना दें। जब आपके पास किसी के खिलाफ ठोस सबूत हो तो ही आप उसको सम्मन दे सकते। तो हो सकता है इस कारण से अब सम्मन नहीं जा रहे। बॉलीवुड के जैसे SRA 3 नाम आए थे जो उजागर होने वाले थे। सीबीआई काम कर रही है, सेंट्रल एजेंसीज काम कर रही है, 100% इसमें न्याय मिलेगा। और देखिए, आज 4 महीना हुआ है और हम जंतर मंतर पे खड़े हैं और 4 महीने की इस लड़ाई को हम लोग लगातार लड़ते आए। इसी तरह हम निर्भया की लड़ाई को 9 साल लड़ते आए। तो अगर वो सारे लोग जो हमारा मानसिक बल या PR एजेंसीज के थ्रू हमें वीक करना चाहते हैं मेंटली कि सुशांत के केस में कुछ नहीं हो रहा है, तो मैं आपकी मीडिया के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूंगी कि जितने SSR वॉरियर्स हैं वो तैयार हैं इस लड़ाई को लड़ने के लिए। थोड़ा डिले जरूर हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा केस है और इसके पीछे बहुत बड़े बड़े राजनेता, बहुत बड़े बड़े लोग हैं, तो हो सकता है कहीं कोई प्रॉब्लम हो, लेकिन 100% जस्टिस तो मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन ये जो 34 कंपनियां अभी कोर्ट पहुंच गई हैं और अर्नब की आवाज़ को दबाना चाहती हैं, आप लोग अर्नब जी की डिबेट में भी जाते हैं, क्या लगता है कि इंसाफ की आवाज़ उठाने वाले को दबाना चाहते हैं? देखिए, वो सारे लोग वही गिद्ध पत्रकार हैं जो याकूब मेनन के लिए कोर्ट चले गए थे। आधी रात को कोर्ट खुलवा के ये कह रहे थे कि याकूब मेनन को फांसी न दी जाए। तो ये सारे वही लोग हैं जो आतंकवादियों को फांसी न दी जाए इस बारे में वो बात करते हैं। तो अगर आज रिपब्लिक भारत या अर्नब गोस्वामी के खिलाफ ये कोर्ट में चले गए तो ये बड़ी बात नहीं है। उसी तरह बिहार में मुजफ्फरपुर में कुछ लोगों के खिलाफ, बॉलीवुड के कुछ लोगों के खिलाफ भी सम्मन भेजा गया है, जिसमें सलमान खान ने अपना वकील तो भेज दिया, लेकिन जितने लोगों के खिलाफ हुआ है वो खुद नहीं पहुंचे। अब उनको 20 या 21 अक्टूबर को फिर से बुलाया गया है। तो ये सारे जो गिद्ध पत्रकार है, ये रिया चक्रवर्ती की मदद कितनी भी करते रहे, लेकिन 130 करोड़ की जनता सुशांत के साथ है। और विश्व पटल पे जो लोग बाहर रह रहे हैं, जो फॉरेनर्स हैं, जो हमारे देश के नहीं है, जो और कुछ NRIs, वो भी हमारे साथ लड़ रहे हैं। तो इस न्याय की इस लड़ाई को तो इसकी आवाज दबाना तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैम, ये जो कह रहे हैं कि बॉलीवुड को बदनाम किया जा रहा है, बदनाम हो रहा है, लेकिन जब किसी लड़की को, बॉलीवुड के अंदर काम करने वाली लड़की को 14वीं मंजिल से फेंक दिया जाता है, तब इनका बॉलीवुड बदनाम नहीं होता क्या? इनका बॉलीवुड तब भी नहीं बदनाम होता जब अंडरवर्ल्ड के बॉलीवुड में पैसे लगते हैं। जब बड़े बड़े लोगों की फिल्मों में अंडरवर्ल्ड और दाऊद के पैसे लगते हैं तब इनका बॉलीवुड बदनाम नहीं होता। जब आप टी सीरीज के मालिक की हत्या हो जाती है तब बॉलीवुड बदनाम नहीं होता। जब दिव्या भारती मार दी जाती है तब ये बदनामी की बात नहीं करते। अभी अचानक से बदनामी की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इनकी रिया चक्रवर्ती फंस गई है और इनको पता है कि रिया ताई ने अपनी जबान खोली तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो फंसेंगे। तो ये बेसिकली रिया को नहीं बचा रहे हैं, ये अपने आप को बचाने के लिए काम कर रहे हैं। कास्टिंग काउच बॉलीवुड में चलता है। जो भी लड़की बाहर से जाती है और वहाँ पे काम करना चाहती है, किस तरीके से ये उसको मोलेस्ट करते हैं, किस तरीके से वहाँ पे रेप्स होते हैं, किस तरीके से लड़कियों को प्रताड़ित किया जाता है काम देने के लिए, तब इनकी बॉलीवुड में थाली में छेद नहीं होता, तब बॉलीवुड बदनाम नहीं होती। जितने बड़े बड़े स्टार्स हैं इतने समय तक ये नहीं बोलते हैं, लेकिन आज ये बोल रहे हैं क्योंकि रिया चक्रवर्ती से इनका स्नेह और प्रेम इतना ज्यादा है। वो इन्होंने सुशांत के साथ कभी रखा ही नहीं। सुशांत से कहीं ना कहीं मुझे लगता है इनकी दुश्मनी थी, इसलिए एक बॉलीवुड पूरा एकजुट हो गया है कि किसी भी तरह सुशांत को न्याय ना मिले। लेकिन क्या लगता है कि आपको बॉलीवुड की कुंडली जो है रिया चक्रवर्ती के हाथ में है, जो उससे डर
लग रहा है कि खुल गई तो सबके पत्ते गिर जाए? बिल्कुल, मुझे देखिए, मैं पहले भी कह रही हूँ कि रिया चक्रवर्ती शुरू से कहती आई हैं कि मैं मिडिल क्लास लड़की हूँ। तो मिडिल क्लास लड़की का वकील इतना बड़ा, जो एक हियरिंग के 5 लाख 10 लाख रुपए लेता है, शायद 10 लाख के करीब लेता है, 10 लाख के करीब हियरिंग के पैसे लेने वाले जो वकील मानशिंदे हैं, वो रिया चक्रवर्ती का वकील कैसे बन सकता है? आप खुद बताइए। तो 100% ये सारे लोग जो है मिले हुए हैं रिया चक्रवर्ती को, वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, वो लोग मदद कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं जानते हैं कि अगर रिया ने मुंह खोला तो बॉलीवुड के बड़े दिग्गज लोग और बहुत बड़े लोग इसमें घसीटे में आएंगे और ये सारे जाएंगे जेल। और जो इतने सालों तक ये बड़े सुपरस्टार्स बनके आम जनता के पैसों पे ये पलते आए, पूरा बॉलीवुड और पूरे स्टार्स जो खाते हैं, जो पीते हैं, जो उनका बंगला है, वो सब आम जनता के पैसों का है। बॉलीवुड हमारे पैसों पे पलता है, हम बॉलीवुड के पैसों पे नहीं पलते। तो ये इनका उजागर होना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हम चरसियों को, गजेड़ियों को, अफीमचियों को अपना आइकॉन नहीं बना सकते। हमारे आइकॉन वही है जो सरहद के पे जाके आर्मी वाले, सीआरपीएफ वाले, सीआरपीएफ वाले जो हमारे लिए लड़ते हैं। हम इन फेक लोगों को अपना आइकॉन्स क्यों माने? मैम, आपको क्या लगता है कि ये जो जेएनयू में जाके खड़े हो जाते हैं, इंसाफ मांगने लगते हैं, ये सुशांत के लिए क्यों नहीं खड़े होते हैं? सुशांत के लिए इंसाफ क्यों नहीं मांग सकते? देखिए, आपने देखा होगा जब दीपिका पादुकोण के ड्रग चैट की बात सामने आई थी, तो स्वरा भास्कर ने कहा था कि इन्होंने जेएनयू में जाके, जेएनयू में खड़ा होके इन्होंने हमारा साथ दिया था और अब दीपिका का साथ हम देंगे। तो आप सोचिए मेंटालिटी कैसी है कि जो टुकड़े गैंग के साथ जेएनयू में जाके खड़ा होता है, उसके समर्थन में खड़े हो जाते हैं, लेकिन ये सुशांत के समर्थन में नहीं खड़े होते। लेकिन ये सारे लोग जो सुशांत के समर्थन में नहीं खड़े, दिशा सालियान तो वो है ना जो इनको काम दिलाती थी, जो इनको फिल्में दिलाती थी, जो इनको ब्रांड इंडोर्स कराती थी, ये उसके लिए भी कभी नहीं खड़े हुए। तो जो दिशा और सुशांत के लिए नहीं खड़े हुए, रिया चक्रवर्ती के लिए इतनी ज्यादा तादाद में जितने गिद्ध इकट्ठा हुए वो एक्सपोज हो गए। हम लोगों ने तो प्रोडक्शन हाउसेस के नाम रट लिए हैं, वो 35 प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, उन लोगों के नाम रट लिए और इनकी फिल्में आने दीजिए। अभी दिवाली पे बहुत लोगों का दिवाला ना निकाला हिंदुस्तान की जनता ने, तो मेरा नाम भी प्रीति नहीं। बॉलीवुड के लिए क्या कहना चाहेंगे कि अब इन बॉलीवुड स्टार को बायकॉट करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। मेरी देखिए आपके से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस इंटरव्यू को बाहर दिखाएं, लोगों को बताएं, जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, क्योंकि बॉलीवुड अगर बायकॉट होगा तो ये सब अपनी हैसियत में आ जाएंगे, ये सब अपनी औकात में आ जाएंगे।